अगर मैं कहूँ कि इन खूबसूरत रंगों के पीछे कुछ गहरे दाग छिपे हैं, कि जिस त्योहार का मकसद पाप धोना था उसमें ही नए गुनाह रुके हैं। कहानी तो सबको याद है ना, वो अहंकारी राजा हिरण्यकश्यपु, जिसे लगा कि वही इस सृष्टि का है भगवान, पर उसका अपना ही बेटा प्रहलाद विष्णु की भक्ति फरता कुर्बान। पाप की ईगो इतनी टूटी कि बेटे की चिता सजा दी। बहन होलिका के वरदान की आड़ में उस मासूम पे आग लगा दी। जहां होलिका के वरदान में आग से बचने का था एक हथियार, पर याद रखना लकड़ियों से भी तेज जलता है इंसान का अहंकार। वरदान राख हुआ और प्रहलाद उस आग से मुस्कुराता हुआ निकल आया। फिर गूंजी एक दहाड़ और वक्त ने नरसिम्हा का रूप दिखाया। आधा शेर आधा था मानव, वो इंसाफ का था एक सैलाब, जिसने चीर दिया शैतान का सीना, क्योंकि बुराई का आखिरी यही था हिसाब। देवताओं की इस जीत पे हर जुबान पर था एक ही गीत, कि बुराई चाहे कितनी भी हो बड़ी, आखिरी में सच्चाई की होती है जीत। पर क्या सच में उस आग के लपटों में जलकर खाक हो गया था शैतान का हर एक अंश? या बुरा न मानो होली है कि आड़ में इस भीड़ के बीच में सांस ले रहा है उसी का एक नया अंश। वो हाथ जो जश्न के बहाने तोड़ देते हैं हर लिहाज, औरतों के जिस्म पर छोड़ जाते हैं अपनी हवस का राज। रंग लगाने के बहाने जो किसी की इज्जत पे लगाए दाग, वो भक्त नहीं, उनके अंदर आज भी जिंदा है उसी राक्षस की आग। और जरा पलट के देखो उन मासूम बेजुबानों का हाल, जिनकी बेबस आंखों में तुमने मजाक में फेंक दिया गुलाल। अपनी सस्ती सी मस्ती के खातिर तुमने उनका सुकून छीना। बिना आवाज की उन चीख के साथ कितना अजीब बन गया उनका जीना। क्योंकि सच्ची होली कभी ये थी ही नहीं कि तुम दूसरों पे कितना रंग बरसाते हो। होली तो ये है कि तुम अपनी ही रूह से अंदर का कितना मैल हटाते हो। तो इस साल रंग उठाने से पहले आईने से मिलाना एक नजर और पूछना खुद से, क्या ये देवताओं की जीत है या मना रहे हो उन्हीं शैतानों का सफर।